Kabir Sadanand saw the entire thing and he said, "Bhai, ye to bahut acha hai. Let's do it together." So that's where Kabir Sadanand came into the picture. That's Frog's Lair. We have Mrityunjay standing behind. I don't know why he always wants to stand behind. Please, sir, come in front. That's Kabir. That's Frog's Lair. This is To The Point Productions. We come together and we make 13 episodes of Tango with Tannaz, which are going to be aired every Monday at 11 a.m. on Frog's Lair. So y'all can subscribe, y'all can like, y'all can share it, and we've just tried to make content which is good, which is funny, which is wacky, and which comes from our heart, and that's what we've tried to do. I would like to give the mic to Tannaz and let her share her experience. आप लोगों को कैसा लगा? Good. Did you like it? Yes. Well, from the beginning, जब भी कोई तनाज के बारे में सोचेगा तो I think even my friends will agree. I talk a lot. Yes. Okay, I love talking. I love to speak. I love to get to know people. And some time ago, I was working in a serial. और किसी ने मुझे ये सलाह दी कि तनाज तुम वो चीज़ करो जिसमें कोई भी तुम्हें टक्कर नहीं दे सकता है और तुम वो चीज़ करो जिसमें तुम्हारा तय दिल से दिल लगे. इतना हिंदी? Yeah, can you believe it? और क्योंकि शायद हिंदी तुम्हारी मतलब भाषा नहीं है, which you think in, मतलब तुम हिंदी में सोचती नहीं हो, तुम उस चीज़ करो, उसी लैंग्वेज में करो जिसमें तुम मतलब अपना सब कुछ दे सकते हो. सो आई थॉट एंड थॉट एंड थॉट अबाउट इट एंड आई सेड यू नो व्हाट आई वुड लव टू डू बिकॉज आई रियली लव ओप्रा विनफ्री. आई सेड आई वांट टू डू अ टॉक शो. Guys, let's have some nice pictures with all the friends. I mean, from this side. Yeah. Come. We are not taking pictures. Deepak, come na. Krunal. Pari. Aa ba. Aa ja wange. Come na. Come, Sandy. In the director mode. Pari. Come on, Sandy. Eat some cake. Come on, cake. Sandy, eat some cake. Go, go. Baki, Sandy. वही मुझे ले जाना है, आपको गड्ढे के से लेके चले जाऊंगा. जगह नहीं है. बड़ा पेश हो जाओ. One second. Yeah, please, मेरे फोन से कोई खींचो. हाँ, because I'm serious. Yeah, serious. Zian, Zian, where are you? Come, come. That's my daughter. जगह देखो जाने की. Excuse me, camera वाले. जितना पीछे का वाला. Oh भाई, थोड़ा जाने दो. हाँ बोलो. Side में तो एक मिनट. हाँ. Yes, we just came to say hello. To Sandeep. We saw the car downstairs. We thought you were in fro you. The camera on this channel was going to surprise you. We brought. We are heading there only. We switched on a camera. Camera is on. Thinking. Don't worry. We carry on. Always like that.
Hey, get them. She's a fighter. Tannaz is a fighter, and I'm really happy for you. I'm always happy whenever a woman does so well. I'm a total feminist, so I'm really happy for Tannaz. All the best to her. Thank you, ma'am. Oh God. Tango with Tannaz. Tannaz said you tried. कि इस शो में उसकी कोई टक्कर नहीं कर सकता. Tannaz के अलावा इसको और कर ही नहीं सकता because सारे celebrities are like. But I want to see Tannaz in the show and she is more funny in the show. तो मेरा ध्यान celebrity से हटके Tannaz के ऊपर ज़्यादा रहता है. वो इतनी excited रहती है show में and उसकी हिंदी माशाल्लाह and very sweet she looks when she talks Hindi. So I'm very happy for Tannaz and Bhaktiyar both of them and wish them good luck. ये episode चलते ही जाए and good. उन्होंने सिर्फ actors को target नहीं किया है. They're all different kind of profession people they have taken. And मैं यही कहना चाहूँगी लड़कों की बारी जब खत्म हो जाएगी तब हम लड़कियों पे भी आ जाना. I'm very glad कि Tannaz ये show कर रहे हैं. Tannaz, as we all know, बोलने में उनका बोलने का तरीका, उनका बोलने का सलीका बहुत different है और वो industry में अपनी आवाज से और अपनी बोली से जानी जाती हैं. So it's a perfect show for her. And YouTube के हिसाब से आते हैं ये content आजकल लोग देखना चाहते हैं. So I'm really glad that she's going down this path. So very happy for her. Tannaz के लिए उतार चढ़ाव से भरी रही है. देखा जाता है क्या कहना चाहिए इसके बारे में. She's a tigress. She's a fighter. And she bounced back. So I'm very proud of her. सबके लिए उतार चढ़ाव में चलती रहती है वो तो नॉर्मल है बट हाउ वेल यू हैंडल इट एंड हाउ वेल यू कम आउट ऑफ इट दैट इज द ब्यूटी ऑफ एवरी वुमन. सो Tannaz इज वन ऑफ देम एंड आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू. लव यू Tannaz. रॉक इट. इसके अलावा मैम बॉलीवुड में ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी सिंगर्स को बैन करने की बात कही जा रही है, तो उसके बारे में क्या कहना है आपका? मुझे बहुत बुरा लगता है हिंदुस्तान पाकिस्तान की लड़ाई में कलाकारों को जब बैन किया जाता है. इतने प्यारे प्यारे सिंगर्स हैं वहाँ भी यहाँ भी. कलाकारों का ये सब पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं है. आई थिंक दे शुड कीप ऑल एक्टर्स अवे फ्रॉम ऑल दिस थिंग क्योंकि बहुत तकलीफ होती है. हमारी एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट होती है. एक दूसरे की कला को आप व्हाट यू कॉल यू वैल्यू रिस्पेक्ट दैट एंड कीप ऑल एक्टर्स असाइड फ्रॉम ऑल दिस पॉलिटिक्स एंड कीप ऑल फिल्म्स असाइड फ्रॉम योर पॉलिटिकल इश्यूज. आप जब पिक्चरों के पीछे पड़ जाते हो हमारे देश में और बहुत से मुद्दे वो सॉर्ट आउट करो. ये सब करने से अच्छा है. दैट इज रिक्वेस्ट टू ऑल पॉलिटिशियंस प्लीज डू दैट. हमारी सेल्फी का प्रमोशन है. मैं ये कहना चाहूँगी ये शो के बारे में जैसे मैंने पहले भी कहा था कि मुझे एक ऐसा काम करना था जिसमें कोई मुझे टक्कर नहीं दे सके. मैं बहुत ही प्रभावित हुई थी वैसे ओपरा विनफ्री से हुई थी इंटरनेशनल एवरीबडी नोज हर. और मुझे वो बात अच्छी लगी कि ओपरा विनफ्री इज़ नॉट द एकदम टिपिकल जो होस्ट होती है ना गोरी फिर उनके बाल अच्छे से होते हैं और एकदम पतली सी. और मैं हमेशा ऐसा ही समझती थी कि इस इंडस्ट्री में शायद मैं आउटकास्ट हूँ बिकॉज मेरे बाल बहुत कर्ली थे उस ज़माने से यू नो. और मैं अपने ढंग से जीती थी बिकॉज आई वॉज वेरी इंग्लिश स्पीकर. आई वाज फ्रॉम इंग्लिश स्कूल इन टाउन. सो मैं हमेशा अपने आप को ऐसा ही समझती थी कि मैं फिट होती हूँ. लेकिन अब जबकि इंडस्ट्री इज चेंज यू नो बहुत सारी तब्दीलियाँ आ गई है एंड देव स्टार्टेड एक्सेप्टिंग पीपल हु आर नॉट द सेम. तब मैंने सोचा कि बख्तियार हम लोग ऐसा क्यों नहीं करते जिसमें मैं निखर के आऊँ जिसमें मेरी सेकंड इनिंग्स है. मतलब बच्चों के बाद मैंने बहुत सारी ब्रेक ली थी बिकॉज ऑब्वियसली बच्चों की परवरिश सबसे यू नो महत्वपूर्ण चीज़ होती है एक लड़की की ज़िंदगी में. सो मैंने सोचा अब भी जब मेरी सेकंड इनिंग्स शुरू हो रही है लेट
me start with a bang. Let me tell everybody I am back. I'm here to do lots of good work. I want to do movies, I want to do web series, I want to do all the wild stuff. And I think the sky is the limit. And my small start is Tango with Tannaz. Where did this idea come from? I want to know about Tango with Tannaz. Tango, actually, when Bakhtiar and I were thinking about what to keep, Tannaz should be the name. Then I said, Tea Time with Tannaz. Then we thought, no, Tea Time with Tannaz will be like Coffee with Karan. Then people will say that I copied it. No. Then we thought, Tequila with Tannaz. I'm like, no, Indian people don't understand Tequila and Vakila. And I said, no, there will be no sponsor. नहीं मिलेगा सो देन ही सेड क्या करें क्या करें आई सेड टैंगो सो आई आस्क्ड माय सिस्टर एंड अ फ्यू फ्रेंड्स सो दे सेड व्हाट अबाउट टैंगो टैंगो इज अ डांस एंड यू आई एम अ डांसर एंड यू नो आप टैंगो जब बोलोगे तो आप यू नो यू एसोसिएट विद समबडी डांसिंग हैप्पी और मैं हमेशा ऐसे ही हूं अगर मैं गुस्से में भी हूं ना मैं बहुत चहल मचा के आपको गुस्सा करूंगी इस शो में हमने देखा प्रणव मैम की मनोज वाजपेयी भी आ चुके हैं अली सर भी आए हुए हैं काफी एक्सपीरियंस काफी मजे का लग रहा है कितना एक्सपीरियंस आपको मिला उनसे बातचीत चेक करके देखा जाए तो फिर एक्चुअली यू नो अगर आप देखा जाए तो आपको लगेगा कि बहुत ही एक्सपीरियंस है बहुत मंजा हुआ खिलाड़ी है एंड दे आर वेरी लाइक यू नो टॉप ऑफ द टॉप्स बट जब कोई भी शख्स इंटरव्यू के लिए आता है दे ऑलवेज लाइक ओ माय गॉड व्हाट आर यू गोना आस्क क्या पूछने वाले हो क्या बोलने वाले हो सो एवरीथिंग कम्स डाउन एंड एवरीवन इज ऑन द सेम प्लेटफॉर्म एंड ऑब्वियसली ये मेरा शो है तो आई हैव टू लीड वेयर आई वांट टू टेक देम और बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने ऑब्वियसली एडिट भी की है बट बिहाइंड द सीन्स वी हैड अ लॉट ऑफ फन ऑल्सो और जैसा एक्टर आप देखते हो इन यू नो मे बी सीरियल्स ही इज नॉट लाइक दैट इन रियल लाइफ तो तनाज कुछ दिन आप स्क्रीन से दूर रही है yes. उस वक्त का एक्सपीरियंस कैसा रहा उसके बाद कैसा लगा ये शो मिलने के बाद क्या एक्सपीरियंस रहा जब मैं काम इतनी जोरों शोरों से नहीं कर रही थी जिस जैसे कि मैं करती थी एक ज़माने में लेकिन मैं इन बिटवीन करती थी मैंने जमाए राजा किया था यू नो जिंदगी अभी बाकी है मेरे गोस्ट किया था बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ तो मैं करती रहती हूँ और थिएटर मैंने किया था सो इस दौरान मैंने ये सोचा कि अगर मैं टीवी पे एक्ट नहीं कर रही हूँ सो लेट मी डू समथिंग विच इज़ रिलेटेड टू थिएटर बिकॉज मैं थिएटर पे पैदा हुई थी एज एन एक्ट्रेस सो मैंने एक हाल ही में प्ले डायरेक्ट किया था जिसका नाम है सेल्फी एंड देर आर फाइव वुमेन है पाँच औरतों के बारे में ये स्टोरी है और ये कम्प्लीट स्ट्रेंजर्स है एक दूसरे को जानते नहीं हैं लेकिन हम लोग एक रेलवे स्टेशन के वेटिंग रूम में मिले हैं और तब क्या क्या होता है सारी स्टोरीज जो अनफोल्ड होती है और सबकी सब औरतें अलग अलग एज में हैं लेकिन उनकी ज़िंदगी में क्या क्या हुआ है और हम एक दूसरे की प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करते हैं सो ब्यूटिफुली रिटन स्क्रिप्ट आई थिंक डिजिटल इज द नेक्स्ट थिंग आई मीन डिजिटल इज नाउ इफ यू आर नॉट डूइंग डिजिटल यू आर नॉट ऑन द वेब देन यू आर गोना बी आउटडेटेड अगर आपको टाइम्स के साथ जाना है अगर आपको आगे जाना है जिंदगी में तो ऑब्वियसली चेंज अपनाओ टेक्नोलॉजी अपनाओ आई लव टेक्नोलॉजी शायद मैं उतना यूज टू नहीं हूँ बिकॉज ऑब्वियसली वे ओल्डर जनरेशन बट आई लव टेक्नोलॉजी आई जस्ट लव टू बी ऑन द वेब मतलब आप बिलीव नहीं कर सकते यहाँ बैठे बैठे हम लोगों ने शूट किया है मेरी सारी फ्रेंड जो एलए में है ऑलरेडी लाइक टैंगो विद तन्नाज़ देख चुके हैं सो इट्स लाइक फेनोमिनल आई लव इट तो अभी ट्रेंड चला है वेब सीरीज एंड शॉर्ट फिल्म्स का आपने बात भी की मैं वो सब भी कर रही हूं तो किस तरह के शॉर्ट फिल्म एंड वेब सीरीज करना चाहिए मैं एक्चुअली एक वेब सीरीज प्रोड्यूस करने वाली हूं इट्स माय आइडिया और मेरी एक राइटर है यहाँ पे शी इज़ गोना राइट इट एंड अगेन इट्स अबाउट वुमेन आई गेस दैट्स माय फेवरेट सब्जेक्ट बिकॉज आई लव वुमेन एंड या इट्स अबाउट दैट उसमें सब कुछ है मर्डर है सेक्स है सब कुछ है मिस्ट्री है पॉलिटिक्स है सब कुछ है फ्रेंडशिप है लव है सो दैट वे मैं बस ये कहना चाहूँगी आप टैंगो विद तन्नाज़ देखिए शो की यूएसपी यही है कि जैसे आप मुझे जानते हो जैसे आप मुझे जानते थे वैसे आप मुझे पाओगे एंड यू गोना एंजॉय द शो बिकॉज आई हैव एंजॉयड डूइंग इट एंड यू विल सी ऑल द एक्टर्स एक्ट्रेसेस हूएवर आई हैव इंटरव्यूड यू विल सी देम इन अ वेरी डिफरेंट वे एंड यू विल एंजॉय सीइंग दैट
Well, I think it's very good okay, Tannaz is coming up with a show like this because Tannaz is a very vocal kind of person. She speaks really well. So, agar uska aisa show hai jaise abhi main maine boot pe Neha Dupia wala show dekha, wo BFFs, to wo bhi bahut acha hai. Karan Johar ka to of course show chal hi raha hai aur bahut acha chal raha hai. So we didn't have something for TV actors, you know. So I think this is a very good thing ke usne ye start kiya jisme hamara bhi kuch interview ho and fun ho and you know all of that. So really looking forward to it, yeah. And I've seen a couple of promos. I've not seen the episode up tak because main shooting kar rahi thi. So lekin maine promos dekhe hain kafi sare and promos are bahut zyada entertaining aur bahut interesting hai. Like you want to watch the episode, aise promos hai. So I'm sure it'll do well. So I think exactly why is ki audience bahut alag hai because it's not got this as bahu drama. It's very real. It's how the person is exactly. It's not ki hum pretend kar rahe hai. Like if I am talking to Tannaz and if I have to go on that interview and do the interview with her, I would be exactly like how I am, you know. So wo realness na bahut achhi lagti hai and actually kind of appeals to the audience. So that is what works. Agar aapko chance mile show mein jaane ke liye doctor Of course, मैंने उसको already बोल दिया season two because she told me season one is only boys. तो अगर season two होगा तो first episode तो मैं ही करने वाली हूँ वरना हमारी दोस्ती खत्म. Alright. How are the pictures?